हेलो दोस्तों, तो ये है हमारे पास रेक्सकॉप डीएक्स सिरप और इसका कंपोजिशन नेम है डेक्सामेथ्सोन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट कफ सिरप। जैसा कि नीचे इसमें दिया है, इसका यूज एंटी एलर्जिक एंड एंटी टिश्यू एंड फॉर ड्राई कफ सिरप, यानी कि ये सूखी खांसी में यूज होने वाली कॉमन एंड पॉपुलर मेडिसिन है जो कि सिप्ला फार्मा की है